यह है जनाब बिल्डोज़र, आप देख सकते हैं। ये देखें, ये ड्राइविंग सीट है। ड्राइविंग सीट, और ये इसके गाड़ी के टायर, और ये लिखा हुआ है सुपर। और ये है जनाब, ये देखें इसका, ये ड्राइविंग सीट, और इधर से वो ड्राइवर बैठता है। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इसकी छत तैयार की गई है। यह है क्रेन, जिसकी मदद से मिट्टी उठाई जाती है और फिर वो ट्रकों में भी रखी जाती है। यह देखें, आगे भी ये, पीछे भी ये रखी हुई है। इस तरह ये मिट्टी उठाते हैं ड्राइवर हजरात। अच्छा जनाब, ये है ये क्रेन के पहिए। अच्छा जी, ये है, ये होगी क्रेन बचूंगी। ये क्रेन, ये देख, पंजाब, ये पुलिस गाड़ी, बत्तियां भी लगी हुई हैं इसकी, अलार्म भी है। ये देख, इधर से ड्राइवर बैठते हैं। कंटेनर, पेट्रोल लादने वाला कंटेनर, ट्रक है, गाड़ियाँ। ये बड़ा ट्रक, एरोप्लेन, बस इंडिया दिखा लूं। और ये है लाना, और